भगवान ने कुत्ते को बनाया और कहा, पूरे दिन अपने घर के दरवाजे के पास बैठो और जो भी आए या गुजरे उस पर भौंकना। इसके लिए मैं तुम्हें 20 वर्ष की आयु दूंगा। कुत्ते ने कहा, यह बहुत लंबा समय है भौंकने के लिए, मुझे केवल 10 साल ही दीजिए और बाकी 10 मैं आपको वापस करता हूं। भगवान मान गए। फिर भगवान ने बंदर को बनाया और कहा, तुम कर्तव्य करो और लोगों को हंसाओ, इसके लिए मैं तुम्हें 20 वर्ष की आयु दूंगा। बंदर ने कहा, 20 वर्षों तक कर्तव्य करना, क्या मैं 10 वर्ष वापस कर दूं जैसे कुत्ते ने किए? भगवान मान गए। इसके बाद भगवान ने गाय को बनाया और कहा, तुम्हें हर दिन किसान के साथ खेत में जाना है, उसका हाथ बटाना है और किसान के परिवार को दूध देना है, इसके लिए मैं तुम्हें 60 वर्ष की आयु दूंगा। गाय ने कहा, 60 वर्षों के लिए यह कठिन जीवन है, मुझे 20 वर्ष ही दीजिए और बाकी 40 मैं आपको वापस करती हूं। और भगवान फिर मान गए। फिर भगवान ने मनुष्य को बनाया और कहा, खाओ, सो, खेलो, शादी करो और अपने जीवन का आनंद लो, इसके लिए मैं तुम्हें 20 वर्ष की आयु दूंगा। लेकिन मनुष्य ने कहा, केवल 20 वर्ष? क्या आप मुझे कुत्ते द्वारा 10, गाय द्वारा 40 और बंदर द्वारा लौटाए गए 10 साल और नहीं दे सकते?